Good morning, students. How are you? Fine? Okay. As you have already studied what is computer, that is computer system, and then after that we studied components of computer and concept of memory. But now you are all of you are very well aware with computer. Now types of software. Question is, what is software? As all of you know, computers are made up of two components, hardware and software. Hardware are the all physical components of the computer that you can see, you can touch, is called as hardware. Say for example, this dice is a hardware, this book is a hardware, because you can see it, you can feel it, you can see it, you can touch it. And software are the component of the computer that you cannot see, but only you can see. You can compare hardware and software with the CD player. Say for example, CD and CD player is the hardware, and voice that you are listening is a software. But जैसे कि आप मेरी voice को सुन रहे हो, तो आप you can't touch it, but only you can feel कि मैं आपसे क्या कह रही हूँ, मैं आपको क्या बताना चाह रही हूँ. This is called as software. So, computer का hardware just like the box है. If अगर हम इसका software नहीं डालेंगे, तो computer का hardware चाहे कितनी भी पैसों से आपने purchase किया हो, computer system के लिए जाके कितना भी cost लगाया हो, it is totally the box. तो hardware and now computer software. What is computer software? Computer, you can say that computer hardware is the car and driver is the software to run the car. And now, what is software? Software is the set of instructions or collection of programs. Software is the collection of programs. Now, what is programs? Program is the set of instructions to do a specific task. And the software का बोलते हैं बेटा, आपका कोई particular काम करते हैं, उसके अंदर छोटे-छोटे दूसरे programs होते हैं, वो अपना अपना specific काम करते हैं, वो और software एक अपना काम करता है. There are three types of computer software: system software, application system software, application software and utility software. System software to run the system, computer को handle करने के लिए, overall computer को चलाने के लिए, computer के सारे parts को handle करने के लिए, flow of data को control करने के लिए हमारे पास system software होता है. Application software to do a specific type of job. हमारे पास एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं जो हमारे लिए यूजफुल हैं. हम जो भी काम करना चाहते हैं वो हम अपने हिसाब से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के ऊपर कर सकते हैं. रिमेंबर दैट सिस्टम सॉफ्टवेयर इज यूज टू रन द सिस्टम व्हाइल एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर रन्स विद द सपोर्ट ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर. एंड नाउ यूटिलिटी सॉफ्टवेयर. यूटिलिटी सॉफ्टवेयर हमारे मेंटेनेंस कंप्यूटर को ओवरऑल मेंटेन करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए काम. System software. There are two parts of the system software. One is language translator and second one is operating system. Language translator. There are three types of language translator: compiler, assembler, and interpreter. Assembler. Assembler is a program to convert assembly language into a machine language. Assembly language होती है उसको मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए असेंबलर यूज होता है. बेटा एंड ऑल ऑफ यू नो कंप्यूटर अंडरस्टैंड बाइनरी कोड्स, दैट इज 0 एंड 1. एज वी स्टडीड इन लास्ट चैप्टर, 0 एंड 1 कोई भी कंप्यूटर समझ पाता है, लेकिन जो हम लोग प्रोग्राम्स लिखते हैं, जो हाई लेवल लैंग्वेज कंप्यूटर जो होते हैं उसमें जो हम लोग प्रोग्राम्स लिखते हैं वो हम सिंपल इंग्लिश लैंग्वेज में लिखते हैं. फॉर एग्जाम्पल, फॉर सम वी यूज एस यू एन, फॉर एवरेज वी यूज सिंपल एवरेज वर्ब. इसी तरह जो हम इंस्ट्रक्शन देते हैं प्रोग्राम की, वो सारे इंग्लिश लैंग्वेज में स्पेसिफिक कमांड्स के साथ देते हैं. कंप्यूटर कन्वर्टेड इनटू अ बाइनरी कोड्स एंड गिव टू द सिस्टम एंड देन सॉरी ट्रांसलेटर्स कन्वर्ट दिस कोड्स दिस इंग्लिश लैंग्वेज इनटू बाइनरी कोड एंड देन इट गिव टू द सिस्टम. सिस्टम प्रोसेसिंग एंड गिव अस द रिजल्ट एंड अगेन ट्रांसलेटर कन्वर्ट दैट बाइनरी कोड इनटू आवर लैंग्वेज दैट इज इन द English language. Now, assembler is used to
convert assembly language into a binary language, while compiler and interpreters are used to convert high level language into binary language, and then again binary language into a high level language. Interpreter convert binary language को line by line interpreter convert करता है, लेकिन एक-एक line जो हमने programs लिखे हैं step by step, हर step को पहले translate करता है binary code में, computer उसको process करता है. अगर बीच में कहीं कोई problem है या कहीं कोई गलत type के गलत coding दे दिया हमने, तो computer में interrupt हो जाता है. तो जो प्रोग्राम इंग्लिश लैंग्वेज में लिखते हैं उसको हम लोग बोलते हैं सोर्स प्रोग्राम, और जब कंप्यूटर उसको डिजिटल बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता है उसको हम लोग बोलते हैं ऑब्जेक्ट प्रोग्राम. तो सोर्स प्रोग्राम जो हम लोग लिखते हैं वो कब इंटरप्रेटर लाइन बाय लाइन कन्वर्ट करता है, और लाइन बाय लाइन कन्वर्ट करने के बाद कंप्यूटर इसको प्रोसेस करता है. ऑलवेज वी रिक्वायर सोर्स प्रोग्राम इन इंटरप्रेटर, बिकॉज ये लाइन बाई लाइन ट्रांसलेट करेगा और हमारे को उसको प्रोसेस करता जाएगा, तो हमें हमेशा सोर्स प्रोग्राम के लिए चाहिए. अब इन कंपाइलर कंप्यूटर पूरे सोर्स प्रोग्राम को सोर्स कोड को कन्वर्ट कर देता है इनटू ऑब्जेक्ट. आफ्टर दैट देयर इज नो नीड ऑफ सोर्स कोड, आपका कंप्यूटर वर्क करेगा और प्रोसेस करेगा. अगर इफ यू वांट, अगर आपके में कुछ एरर्स हैं कंप्यूटर विल गिव यू ऑल एरर्स एट द सेम. अगर आप मान लीजिए सोर्स कोड के अंदर आपकी कुछ प्रॉब्लम्स हैं, या आपने कोई गलत कोड्स डाल दिए, या आपका एरर है, तो वो आपकी सारी एरर एडवांस आपको मिलेगा. एडिट देम एंड देन अगेन कन्वर्ट इट इनटू अ सोर्स कोड, कन्वर्ट मेक इट अ सोर्स कोड एंड गिव टू द कंप्यूटर, कंप्यूटर विल कन्वर्ट इट इनटू द ऑब्जेक्ट. This is the way to translate R language into binary codes or binary language, and then again binary language into our language. Obviously, अगर interpreter आपका one line by line करेगा, it will take more time, while compiler will take less time to convert. Now, what is an operating system? An operating system is the most important software program that enables the computer hardware to communicate with the user. ये हमारे लोगों से काम करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए, जैसे ही आप कंप्यूटर को रन करते हैं स्टार्ट, तो हमारे पास रोम पे बायोस चिप होती है, बायोस स्टार्ट करता है, उसके बाद सारे आपके कंप्यूटर सिस्टम को इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को चेक करने के बाद स्टार्ट कर देता है. आफ्टर दैट इट हैंड ओवर टू द ऑपरेटिंग सिस्टम. ऑपरेटिंग सिस्टम फ्लो ऑफ डेटा, फ्लो ऑफ ऑल एप्लीकेशन एंड इनपुट आउटपुट डिवाइसेस सबको कंट्रोल करता है और सबको अपने हिसाब से रन करता है प्रॉपरली. देन करेक्टर, देयर आर टू टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम. वन इज CUI, करेक्टर यूजर इंटरफेस, इन विच यू यूज कोड्स मींस करेक्टर्स, यू हैव टू टाइप ऑल द कमांड्स इन दैट. फॉर एग्जांपल इन द डॉग्स आप लोग कमांड जाते हैं, फिर एंटर करते हैं, इस तरीके से आपको आपका प्रोग्राम के सारा प्रोग्राम आप लाइन बाई लाइन डाल देते हैं, बायोस को रन करते हैं, तो कमांड्स आपको टाइप करनी होती है. सेकंड टाइप के ऑपरेटिंग, ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं वो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होते हैं. ग्राफिकल यूजर इंटरफेस जो सॉफ्टवेयर होते हैं, ग्राफिक्स आर यूज इन GUI, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस. हाँ, आपको कमांड्स में लर्न करने की भी जरूरत नहीं है, सारे कमांड्स इन द फॉर्म ऑफ ग्राफिक्स दे रखे होते हैं. जैसे कि आपने देखा होगा कट, कॉपी, पेस्ट, इन सब के ऊपर छोटे छोटे आइकन्स होते हैं, या आप कोई एप्लीकेशन देखते हैं MS Word, MS Excel, इन सब के भी आपके पास आइकन्स होते हैं, एंड यू कैन वेरी इजीली कंफर्टेबली आप उनको फाइंड आउट कर सकते हैं, सेलेक्ट कर लेते हैं. नो नीड टू लर्न सो मच थिंग्स फॉर दैट. आपके पास अगर फिगर्स है थोड़ा सा भी आपको आइडिया, यू आर एबल टू डू वर्क विद द ग्राफिकल यूजर इंटरफेस ऑपरेटिंग सिस्टम. And now operating system as a resource manager. Operating system पूरे कंप्यूटर को मैनेज करता है, ढेर सारे इसके फंक्शंस हैं. दीज आर इम्प्लीमेंटिंग द यूजर इंटरफेस, मीन्स यूजर, मी एंड यू आर द यूजर. तो हम मेरे को या आपको इंटरेक्ट करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम मीडिया होता है, कंप्यूटर से इंटरेक्ट क्या होते हैं, हम कौन सा कमांड देते हैं, क्या फाइल को चाहते हैं, वो ऑपरेटिंग सिस्टम सारा कमांड करता है. Allowing user to share data among themselves. जो एक से ज्यादा यूजर डेटा को सेव करना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं, वो ऑपरेटिंग सिस्टम आराम से डेटा को एक जगह से दूसरी जगह शेयर करने के लिए मूव कराता है. Schedule resource among users.
जितने भी आपके नेटवर्किंग में रिसोर्सेज हैं, कौन सा यूजर कब क्या यूज करेगा, उसको प्रॉपर्ली शेड्यूलिंग आपका ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। रिकवरिंग फ्रॉम एरर्स, अगर किसी से कोई गलत कीज प्रेस हो जाती है या हम लोग बिना देखे कोई अनवॉइंटली गलती कर देते हैं तो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम कई बार थोड़ा सा प्रॉब्लम देने लगता है, तो उसकी रिकवरी भी ऑपरेटिंग सिस्टम अपने आप से कर सकता है। फैसिलिटेटिंग पैरेलल ऑपरेशंस, एक साथ तो कोई तीन ऑपरेशन जब चल रहे हैं उनको भी आराम से स्मूथली किस तरह रन करना है, ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। हैंडलिंग नेटवर्क कम्युनिकेशन, आप नेटवर्क को कम्युनिकेट करने का काम करता है। शेयरिंग हार्डवेयर एंड यूजर्स, एंड देन प्रिवेंटिंग यूजर फ्रॉम इंटरफेयरिंग विद वन एंड एक दूसरे का इंटरफेरेंस आउटपुट को कंफ्यूजन ना क्रिएट हो, ये सारी चीज़ें आपकी ऑपरेटिंग सिस्टम के ही मैनेज करता है, उसी के हेल्प से ही सारा। Now, classification of operating system. There are many types of operating system. Few of these are batch processing. Batch processing operating system, single user operating system होता है। इसमें batches में commands एक साथ process होती हैं। Computer क्या करता है? ये वाला operating system में क्या होता है बेटे? कि पहले computer आपके commands को या किस प्रोग्राम के ऊपर वो कमांड्स हैं उनको एक साथ कर देता है, पर उस प्रोग्राम को ऊपर चढ़कर सारे कमांड्स को एक साथ प्रोसेस कर देता है। जब लंबी लंबी कंप्यूटेशन होती है कंप्यूटर के अंदर, तब हम लोगों को बैच प्रोसेसिंग सिस्टम में इस तरीके से काम करना होता है। से फॉर एग्जाम्पल इन द पेरोल, पेरोल जब बनाते हैं तब ये बैच प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। मल्टी प्रोग्राम, मोर देन वन प्रोग्राम पर आप एट द सेम टाइम यू कैन डू वर्क। मल्टी यूजर, मोर देन वन पर्सन कैन डू वर्क। नेटवर्किंग में जहाँ सारे सिस्टम लगा दिए जाते हैं तो सिस्टम पे यूजर्स काम कर रहे हैं, दैट इज कॉल्ड एज नोड, एंड द मेन सिस्टम पे दैट इज सर्वर, उसके ऊपर सारे लोग अपना बैठ के आराम से काम कर लेते हैं। एक से ज़्यादा टर्मिनल्स और नोड्स पे काम किया जा सकता है। मल्टी प्रोसेसिंग, एट द सेम टाइम मोर देन वन टास्क प्रोसेस किया जा सकता है। मल्टी प्रोसेसिंग में मल्टी टास्किंग, मोर देन वन वर्क एट द सेम टाइम करते हैं हम लोग। जैसे कि आप लोग कई बार गाने वगैरह लगा देते हैं और साथ में अपना काम करते जाते हैं, एक साथ या दो तीन प्रोग्राम छोड़ के सब पर अपना काम करते चले जाते हैं। मल्टी थ्रेडिंग, मल्टी थ्रेडिंग में क्या होता है, जब आपकी एप्लीकेशन थोड़ी लॉन्ग होती है उसको वो थ्रेड्स में छोटे छोटे पीसेज में सेपरेट कर लेते हैं, उसके अंदर नंबर ऑफ प्रोसेसर होते हैं, उनको अलग अलग प्रोसेस करते हैं और प्रोसेस करके उनको कंबाइन करके आपको सीधा रिजल्ट दे देते हैं। रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, अकॉर्डिंग टू द डिमांड रियल टाइम में वो वर्क करता है। जैसे कि एग्जाम्पल इसका सबसे अच्छा है फ्लाइट, जब हमारी फ्लाइट होती है एरोप्लेन में होते हैं, या फिर आर्मी क्या है भैया, जैसे कि आपका कंप्यूटराइज सिस्टम से आपका एरोप्लेन वगैरह कंट्रोल रहते हैं, कई बार ऑल ऑफ सडन टेक्निकल प्रॉब्लम हो जाए, कुछ आ जाए तो पायलट जो भी कमांड दे रहा है उसको ओवरलुक करके कंप्यूटर अपने आप से जो उसको ठीक लग रहा है उसे वो हैंडल करेगा और आपको मकसद देगा आगे काम करने के लिए। जैसी सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग काम करने के लिए रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम हम लोग यूज करते हैं। दिस इज द सिस्टम सॉफ्टवेयर। एंड नाउ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर मैंने आपको पहले भी बोला था, विदाउट सिस्टम सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर विल नॉट रन। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आर यूज फॉर टू डू अ स्पेसिफिक टाइप ऑफ टास्क, दीज आर वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन, जैसे कि एमएस वर्ड है, इसका बड़ा कॉमन एग्जाम्पल है एमएस वर्ड। जैसे कि आप एम एस वर्ड पे सारा टाइप डेटा कर सकते हैं, वी कैन फॉर्मेट इट, वी कैन मेक इट ब्यूटीफुल एंड कलरफुल भी बना सकते हैं, टू सेंड द लेटर्स और टू सेंड द इन्विटेशन कार्ड, हम वर्ड प्रोसेसर यूज करते हैं। स्प्रेडशीट एप्लीकेशन होते हैं जो ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा को जिस पर हम लोग कैलकुलेशन करके उस डाटा को प्रॉपरली अरेंज करना, प्रॉपर ऑर्गेनाइज इन द टेबुलर फॉर्म में डालना, उसको हम स्प्रेडशीट पर करते हैं। मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल ऑफ स्प्रेडशीट इज एमएस एक्सेल। नाउ मल्टीमीडिया एप्लीकेशन एज पावर पॉइंट, जिसमें या वीडियोज ऑडियोज बनाते हैं, जो आप सबको कोई भी चीज़ प्रेजेंट करना चाहते हैं, एक्सप्लेन करना चाहते हैं या वीडियो के थ्रू समझाना चाहते हैं, वो मल्टीमीडिया एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आएंगे। ये आपके
इसका एग्जांपल है पावरपॉइंट. एंड नेक्स्ट डेटाबेस है. यूज ऑफ अमाउंट ऑफ डेटा आप अगर सेव करना चाहते हैं ऑन द ऑनलाइन भी नेट के ऊपर भी जब करते हैं तो आप डेटाबेस यूज करते हैं. एग्जांपल ऑफ डेटाबेस एमएस एक्सेल ओरेकल एटसेट्रा. इसमें क्या होता है थाउजेंड्स लैक्स ज्यादा आई मस्ट से दैट लैक्स में आपका डेटा चला जाता है और इसमें कई तरीके से टेबुलर फॉर्म में जो बेसिक डेटा इसके अंदर होता है वो टेबल की फॉर्म में आता है बट इसको फॉर्म की फॉर्म में इंडिविजुअल पर्सन के आल्सो सेंड डेटा एंड दैट डेटा विल ऐड इनटू द टेबल. अ ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा जनरली इन स्कूल्स इन एजुकेशन पर्पस इन हेल्थ केयर इंस्टीट्यूट इन सब में इज बीइंग डिलीटेड. नाउ सेविंग अ फाइल विद डिफरेंट फॉर्मेट्स इन एज ए ग्राफिक्स एज ए पिक्चर्स वो डिफरेंट फॉर्मेट में जो हम सेव करते हैं वो है जेपीईजी जिफ बीएमपी. बीएमपी फॉर्मेट सिंपल फॉर्मेट है जिसमें कि आपको बीएमपी एक्सटेंशन के साथ बिटमैप फाइल को बोलते हैं और वो हो जाता है 32 पिक्सल्स के साथ सिंपल सी पिक्चर इसमें आती है. और जेपीजी आपका फोटोग्राफी में जो आप फोटोग्राफ्स लेते हैं वीडियोज बनाते हैं वो जेपीजी के फॉर्मेट में आपके सेव होते हैं. फोटोग्राफ ज्वाइंट फोटोग्राफिक ग्रुप में जाते हैं इसके पिक्सल ये बड़ा अच्छा रहता है क्लियर. और ये जब आप इसको एनलार्ज या स्मॉल करते हैं आपकी पिक्चर क्वालिटी डाउन नहीं जाती. जिफ जिफ से जब आप एक्सपेंशन से डालते हैं ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट ये ऑनलाइन कंप्यूटर के ऊपर आप जिप फाइल्स करने यूज करते हैं जैसे ऑनलाइन डेटा डालते हैं साइज फाइल का छोटा रहता है और पिक्चर क्लियर रहती है. दीज आर द डिफरेंट फॉर्मेट्स फॉर सेविंग द पिक्चर्स. एंड नाउ स्पेसिफिक पर्पस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. ये जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर थे ये हमारे जनरली कॉमनली यूज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं जैसे कि रेड लेटर्स वगैरह डालने हैं या प्रेजेंटेशन बनानी है या अपने डेटा पे कैलकुलेशन करनी है डेटा को एक प्रॉपरली ऑर्गेनाइज वे में टेबुलर फॉर्म में आपको ऑर्गेनाइज करना है उसको एनालाइज करना है तो हम ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एनीवन कैन यूज. बट नॉट स्पेसिफिक पर्पस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आर दो सॉफ्टवेयर इन विच दे आर डिजाइंड अकॉर्डिंग टू द डिमांड ऑफ द कस्टमर. से फॉर एग्जाम्पल अगर स्कूल को क्या चाहिए जैसे कि रिजल्ट चाहिए सॉफ्टवेयर फिर सारे बच्चों का पूरा डिटेल चाहिए उनका एडमिशन नंबर उनका नेम उनका फादर नेम उनका मदर इस टाइप का फाइल चाहिए तो ये सारा हम अपनी डिमांड बता देंगे हमको हमारे सॉफ्टवेयर के अंदर क्या क्या कुछ चाहिए. फॉर प्रिपेयरिंग रिजल्ट फॉर कीपिंग डेटा ऑफ द स्टूडेंट्स एज वेल एज स्टाफ फॉर कीपिंग रिकॉर्ड्स ऑफ एडमिशन एंड फीस एंड ऑल दैट. तो इसके हिसाब से ये सॉफ्टवेयर डिजाइन होते हैं. इनमें कुछ है अकाउंटिंग मैनेजमेंट जो बिजनेस पर से बिजनेस के लोग अपना बनाते हैं बिजनेस की एनालाइज करने के लिए प्लानिंग करने के लिए इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए ये वाला डिजाइन किया जाता है. फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स डिजाइन उसमें क्या आ रही है या कहाँ पर हमारे को बेनिफिट है ये सारा अकाउंटिंग मैनेजमेंट इसके अंदर होता है. तो कैश का फ्लो कैसे हो रहा है डेवलपिंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को हम किस तरह डेवलप करेंगे ये सारा अकाउंटिंग पर्पज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आता है. रिजर्वेशन सिस्टम अब आप लोग देखिए घर पे बैठे हम और आप लोग जैसे रिजर्वेशन कर लेते हैं नो नीड टू गो हियर एंड ऑनलाइन रिजर्वेशन भी आपको सबसे पहले रिजर्वेशन के लिए जो सिस्टम डेवलप किया था एयरलाइंस ने किया था अपनी टिकट्स को बुक करने के लिए. धीरे धीरे उन्होंने प्राइवेट एजेंसीज को ट्रेवल एजेंसीज को भी डेवलप करके देना शुरू किया. रिजर्वेशन सिस्टम के सॉफ्टवेयर को हम लोग बोलते हैं CRS कंप्यूटर रिजर्वेशन सिस्टम. इन लोगों ने फिर इंटरनेशनल फ्लाइट्स भी बुक करनी शुरू करी जिसको बोला इन्होंने ग्लोबल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम GDS. अब धीरे धीरे करके इस तरीके से इंटरनेशनल फ्लाइट्स भी आपके होने होने लगी आपको रेट्स वगैरह घर पर बैठे सारे क्लियर होने लगे. और इसके बाद अब ये रेलवे टिकट्स भी बुक कर लेंगे काम आता है आपके इसमें कितना आराम है आप यहाँ बैठे हुए कहीं से भी रिटर्न टिकट आप बुक करा लीजिए आपके को टिकट अवेलेबल है या नहीं अवेलेबल है तो किस दिन भी अवेलेबल है कौन सी ट्रेन में टिकट्स अवेलेबल है आपके सारा कम्फर्ट देख के अपने हिसाब से जाने के रिटर्न टिकट की और जाने की सारी आप बुक करा सकते हैं घर में बैठे. एंड यू कैन पे विद द हेल्प ऑफ योर पेटीएम और क्रेडिट कार्ड. एंड नाउ HR जितनी भी कंपनीज होती हैं वो HR मैनेजमेंट के लिए सॉफ्टवेयर रखती हैं जो ह्यूमन रिसोर्सेज HR मीन्स ह्यूमन रिसोर्सेज
ह्यूमन जो उनके वर्कर्स हैं, जो उनके एम्प्लॉयज हैं, जो उनका स्टाफ है, उनका वो एक डेटा ह्यूमन रिसोर्स बोलते हैं, नीड्स उनकी कैपेबिलिटीज अकॉर्डिंग हो, किस तरह यूज करेंगे, उनकी क्वालिफिकेशन क्या है, उनकी सैलरी क्या है, उनका और उनको क्या कुछ सिखाना है, ये सारा ह्यूमन रिसोर्सेज के अंदर आता है। जब वो नए बंदे अपॉइंट करते हैं तो उनका रिकॉर्ड, उनको क्या रिक्वायरमेंट है, अकॉर्डिंग टू दैट दे नीड दे टेक द पर्सन। अटेंडेंस सिस्टम, अटेंडेंस के लिए किस टाइम आप आए, इस टाइप का सॉफ्टवेयर डेवलप होता है, ये सारे सीधी डिस्प्ले डिमांड है, अकॉर्डिंगली ही उसमें कमांड्स डाले जाते हैं, बनते हैं। अटेंडेंस के लिए किस टाइम आप आए, किस टाइम आप गए, हाउ मेनी आवर्स यू डिड वर्क, ये सारे कितने समय आपने काम किया, ये सारा इसके अंदर सेटिंग होती है। पेरोल सिस्टम, पेरोल सिस्टम के अंदर क्या होता है, आपकी बेसिक क्या है, सारा पे बनाने का जो सिस्टम है वो पेरोल है। जैसे बेसिक डाली तो पड़ेगी इसमें एच आर डी डी ए, ये सारे आपके और दूसरे पॉक्स उसमें सारे आएंगे, डिडक्शन ऑफ इनकम टैक्स के लिए, फाइनली प्लेस पे स्लिप आपकी क्या कैसे बनेगी वो क्या है, ये सारा इसके अंदर आ जाएगा। स्कूल इन्वेंट्री कंट्रोल सिस्टम, स्कूल के लिए जैसे हमारे स्कूल में बेटा आपने अगर देखा हो, आप लोग भी अभी स्कूल लिया APSScholar.com पे काम करो, अपना होमवर्क वगैरह चेक कर दो और काफ़ी कुछ देख सकते हो, आप लोगों को आईडी भी दी गई है, यूजर नेम आईडी, तो ये हमारे स्कूल के अकॉर्डिंग बनाया गया, जिस पर आप लोगों का होमवर्क चला जाता है, सारे स्टाफ की उस पर सारा डिटेल है, साथ में आपका रिजल्ट सारा प्रिपेयर टीचर्स से प्रिपेयर करते हैं, आपके अटेंडेंस, आपके बच्चे एक एक बच्चे का पूरा डिटेल, उनके रिजल्ट, सब कुछ इस टाइप के सॉफ्टवेयर में होता है। बिलिंग सिस्टम, जैसे कि आप शॉप्स में देखते हो कि आप सब जगह देखते हो, बिल काटने के लिए भी कैसा किसको बेचेंगे, उसमें जीडीएस काटना है या नहीं काटना, किस तरीके से उसको आपने बनाना है, टैक्स वगैरह उसमें इंक्लूड करना है या इंक्लूड देना है, MRP को देना है, या आपने कुछ लोग 20% लगा देते हैं, वो सारा उसमें वो नीचे से ऑटोमेटिकल आ जाएगा, वो अपने हिसाब से अपना सॉफ्टवेयर डिजाइन करा लेते हैं, सिर्फ उनको कॉस्ट डालनी है, आफ्टर दैट डेटा विल कम। दैट्स दिस इज ऑल अबाउट फॉर टुडे, वी विल मीट यू नेक्स्ट टाइम, सो ऑल ऑफ यू आर एबल टू अंडरस्टैंड टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर, जैसे मैंने आपको बताया। बाय बाय।